भगवान राम का इतिहास 7,000 साल पुराना है और दुनिया भर में राम को पूजा जाता है। सनातनी सभ्यता में यकीन करने वाले आदि पुरुष राम को दुनिया भर का आदि पुरखा भी मानते हैं, जिन्होंने मनुष्य के रूप में अवतार लिया और हजारों साल पहले समाज में मर्यादा का भागीरथ उदाहरण पेश किया। समय के साथ साथ अलग अलग वजहों से धर्मांतरण को छोड़ दिया जाए तो राम का अस्तित्व अभी भी भारत से बाहर दुनिया के तमाम देशों में नजर आता है। इससे पता चलता है कि राम की कथा किसी जमाने में दुनिया के लिए अजूबा नहीं थी। म्यांमार। ऐसा माना जाता है कि बर्मा में भगवान राम का अस्तित्व आज भी जीवित है। यहाँ के लोक गीतों में भी राम के चरित्र का वर्णन होता है। म्यांमार के इतिहास के अनुसार यहाँ आज भी लोग अपने बच्चों के नाम भगवान राम के नाम पर ही रखते हैं। मलेशिया मुस्लिम बहुल देश है, मगर वहां आज भी हिंदू धर्म मानने वालों की संख्या है। राम की कथा भी है और राम भी उनके हृदय में है। हिंदुओं को छोड़िए, यहाँ की मुस्लिम आबादी भी अपने नाम के साथ राम, लक्ष्मण और सीता का नाम जोड़ती है। थाईलैंड के लोग खुद को भगवान राम की वंश परंपरा से जोड़ते हैं। यहाँ राज परिवार में भात की भक्ति परंपरा यानी राम की पादुका को लेकर राज करने का चलन है। थाईलैंड के कई शहरों के नाम रामायण के नाम पर हैं। कंबोडिया। थाईलैंड की तरह कंबोडिया भी खुद को भगवान राम के अस्तित्व के साथ जोड़ने में गर्व महसूस करता है। कंबोडिया में रामायण और महाभारत सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथों में से एक है। इंडोनेशिया। भारत में जैसे राम और राम की कथा को महत्व दिया जाता है, इंडोनेशिया में भी लगभग वैसे ही नज़ारे आम हैं। मुस्लिम बहुल होने के बावजूद इंडोनेशिया के मुसलमान खुद को राम से जोड़ते हैं, रामायण का पाठ करते हैं, राम की कथाओं का मंचन करते हैं और राम के अस्तित्व और उनकी संस्कृति को जिंदा रखे हुए हैं। खाड़ी देश। टर्की और इराक की सीमा पर जो कुर्दिस्तान के एक इलाके में बहुत ही दुर्लभ गुफा कुछ वर्ष पहले प्रकाश में आई थी, वहां पत्थरों पर उकेरी गई भगवान राम की प्रतिमा मिली है। उनकी वेशभूषा भारतीय है, हाथ में धनुष है और उनके सामने हनुमान जी घुटनों के बल हाथ जोड़कर बैठे हुए हैं। इन देशों के अलावा फिलीपींस, चीन, जापान और अन्य कई देशों में सनातन काल से भगवान राम की मौजूदगी नजर आती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री राम।